दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपने YouTube चैनल असीम मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपको भी फेसबुक के किसी का भी पोस्ट के अंदर इस तरीके से एक प्रॉब्लम आ रहा है, उस पोस्ट का आपको उस आवाज या दोस्तों उसका जो साउंड होता है, जो भी गाना लगा है उस पोस्ट में कोई भी रील में, तो उसका दोस्तों आवाज नहीं आ रहा है, इस तरह का एक प्रॉब्लम आ जाता है। दिस रील हैज नो साउंड। नीचे आपको बता रहे ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंजेस और अदर इशू। तो दोस्तों अगर आपके भी साथ सेम इस तरीके का प्रॉब्लम है तो वीडियो को फुल वॉच करना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको फेसबुक का ये जो प्रॉब्लम है इसका 100% सॉल्यूशन दूंगा एंड ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है एंड दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है, ये टोटल मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को फुल देखिएगा दोस्तों, आगे मैं आपको बताऊंगा। एंड अगर आप दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस रील हैज नो साउंड। यहाँ पर एक वीडियो है, ये मेरे चाचा का लड़का का वीडियो है। जैसे मैं उस वीडियो को देखने का लेकिन उसका साउंड नहीं आ रहा था, साउंड में क्लिक किया तो मुझे ये वाला प्रॉब्लम दिखा रहा है, दिस रील हैज नो साउंड, यानी ये जो रील है उसका कोई साउंड ही नहीं है। यहाँ पर बता रहा है ऑडियो में बिकम अनेबल है, इसका जो ऑडियो है वो अभी अवेलेबल नहीं है बिकॉज, लेकिन यहाँ पर आपको ऑफ म्यूजिक राइट चेंजेस हो सकता है, इसका म्यूजिक का जो राइट है वो चेंज कर दिया गया है या कोई और इशू हो सकता है। तो मैं आपको 100% सॉल्यूशन बताऊँ। फर्स्ट ऐसे बैक कर लीजिएगा, कभी कभी इस जो प्रॉब्लम है तो एक ग्लिच के कारण आता है फेसबुक के अंदर बहुत लोगों को। तो फर्स्ट ऐसे बैक करके आप प्ले स्टोर एप्लीकेशन देख पा रहे हो, इसको ओपन करके सिंपल आप फेसबुक के अंदर आकर फेसबुक सर्च कर लीजिएगा। यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर अगर आपका दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट है तो फेसबुक को आप पहले अपडेट कर लीजिएगा। ये हो गया पहला काम। एंड सेकंड जो आपको काम करना पड़ेगा, मोबाइल का सेटिंग एप्लीकेशन है, इसको ओपन करके सिंपल आपको दोस्तों देख लेना होगा एप्स या ऐप मैनेजमेंट ऑप्शन कहाँ पर है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे क्लिक कर ले तो यहाँ पर आपको वो सभी ऐप दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको चेक कर लेना होगा फेसबुक कहाँ पर है। जैसे अभी देख सकते हैं यहाँ पर मैं देख लेता हूँ फेसबुक कहाँ पर है। मैं स्क्रॉल करके नीचे ऊपर में ही मिल जाएगा फेसबुक, जैसे एफ करके एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये हो गया फेसबुक। तो फेसबुक के ऊपर आपको क्लिक करके इसका दोस्तों स्टोरेज में क्लिक करके इसे क्लियर कैचे कर लीजिएगा। उसके बाद बैक करके आप फेसबुक का फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। देन अगर आपको दोस्तों फेसबुक का पासवर्ड पता है तो क्लियर डाटा भी कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों क्या करना होगा आपको, ये जो फेसबुक है फेसबुक को ओपन करोगे, जो भी आपका वीडियो देख रहे तो वो वीडियो का आपको साउंड दोस्तों आ जाएगा। जो भी वीडियो आपको फेसबुक के अंदर आ रहा था उसका आपको साउंड 100% आएगा एंड जो ये प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। मान के चलो ये प्रॉब्लम आपका रह जाता है तो आपको क्या करना हो, फेसबुक के अंदर आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो आपको फेसबुक के अंदर आने के बाद अपना 3 लाइन या प्रोफाइल आइकन दिखाएगा, तो इसका ऊपर क्लिक करोगे। जैसे मैं आपको दिखाया तो यहाँ पर आपको 3 लाइन अभी आ गया ऊपर, तो 3 लाइन में आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे 3 लाइन में क्लिक करोगे यहाँ पर आपको मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट, तो इसका ऊपर आपको क्लिक करके सिंपल आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम ऑप्शन देख पा रहे हो, इसका ऊपर आपको क्लिक करके देखी जाएगा कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, इसका ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक कर लेते हो यहाँ पर आपको इंक्लूड में क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग करके एक ऑप्शन, उसके बाद यहाँ पर डिस्क्राइब द इशू में लिखना होगा फेसबुक वीडियो साउंड साउंड, यहाँ पर फेसबुक वीडियो नो, इस तरह से नो और साउंड प्रॉब्लम, इस तरह से नो साउंड प्रॉब्लम लिख दीजिएगा। हाउ टू फिक्स, इस तरह से लिख दीजिएगा। एंड एज सुन एज पॉसिबल थैंक्स करके लिख दोगे एंड सेंड में क्लिक करोगे तो ये दोस्तों क्या होगा, फेसबुक टीम के पास जाएगा एंड बहुत जल्द फेसबुक टीम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का कोशिश करेगा। एंड दोस्तों कभी कभी मैं आपको पहले बताया इसके अंदर कुछ ग्लिच बग हो जाता है तो ये प्रॉब्लम आ जाता है। एंड वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो।